अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका होस्ट डॉक्टर अफ़ान दानिश। आजकल आपने देखा है कि ऑलमोस्ट हर जगह पे कफ़, कोल्ड, फ़ीवर, हेडेक बहुत ज़्यादा है, नज़ला हो रहा है लोगों को। मैं ख़ुद भी अभी इसी ट्रांस से निकला हूँ। कोल्ड है, बहुत ज़्यादा बुखार हो रहा है, 100 प्लस आपको फ़ीवर हो रहा है, आप जब चेक करते हैं। तो इसमें ये है कि मौसमी चेंज भी हैं, कुछ कोरोना वायरस की वजह से भी है। इसमें होता है कि आपका चेस्ट इन्फेक्शन होता है, आपको कफ़िंग स्टार्ट हो जाती है, आपको शदीद बॉडी पेन होता है, आपकी बॉडी में बहुत पेन होता है। उसके बाद आपको हेडेक स्टार्ट हो जाता है, जो कोई टैबलेट लेने से ख़त्म हो सकता है आपका। सबसे पहले आपने करना ये है कि अपना वाटर इनटेक आप ज़्यादा कर दें, बार बार पानी पिएँ जितना हो सकता है। उसके बाद आप ग्रीन टी बनाएं, ग्रीन टी बहुत ज़रूरी है। ग्रीन टी आप सुबह शाम लें। ग्रीन ग्रीन टी टी में में आप आप लेमन डाल आप दें, उसमें लेमन बहुत अच्छी लेमन चीज़ डाल है। दें, या आप उसमें आपको उससे अदरक डाल बहुत दें, अफाका होगा। या उसमें आप जौहर जो अदरवाइज़ आप शानदार ऐसा मिलता है करें, वो उसमें डाल दें, अदरक ठीक है ना। डाल दें। अदरक अदरक सबसे सबसे बेस्ट बेस्ट ऑप्शन है ऑप्शन आपके है पास। आपका। आप अदरक बहुत उसमें अच्छी डालें, चीज़ है, आप जब उसको बॉयल हो तो अदरक उसमें छोड़ डालें दें। चाय में और पिएँ। आपने करना है कि पैनाडोल की आपने टैबलेट लें, पैनाडोल की सुबह शाम टैबलेट लेनी लें, है 2 लाजमी। टैबलेट लें। सुबह अगर आप शाम आपने मेल हैं, लेनी है, आप 2 मैच्योर सुबह हैं, लेनी है, 2 एज आपकी शाम लेनी है 20 अगर प्लस आप है, उसके बाद मैच्योर हैं, आपने तो आपने मल्टीविटामिन्स लेने मल्टीविटामिन्स हैं, ये लेने हैं। बहुत ज़रूरी हैं। कोई से भी अच्छे मल्टीविटामिन्स मल्टीविटामिन्स आपने आपने आपको कन्फर्म लेने लेने हैं। हैं। उसके बाद उसके ये बाद मीठे देसी आप एक इनको जानते हैं, नुस्खा वो ये ये है कि जितना हो ये सकता है आप आप जिसे खाएँ, मीठे कहते हैं, बार-बार खाएँ इसको, ये सारा आप दिन खाएँ। बेतहाशा लें। उसके बाद आपने बार-बार लें। कैल्शियम लेने हैं। एंटीबायोटिक कैल्शियम आप बहुत ज़रूरी है लें, भाई, लाज़मी बहुत लें। ज़रूरी है। कैल्शियम का कैल्शियम इस्तेमाल आप आपके लिए लाज़मी मस्ट है। लें। उसके आप बाद कैल्शियम लाज़मी एंटीबायोटिक्स लें। आ उसके जाते बाद हैं। एंटीबायोटिक्स एंटीबायोटिक आप वो लें जो एंटीबायोटिक आपके भी लिए आपने लाज़मी सेफ़ हो। लेने हैं। अगर आप स्टमक पेशेंट हैं तो आप ज़रा एहतियात करें एंटीबायोटिक में, आप सिप्रोफ्लॉक्सासिन लें, वो सबसे बेस्ट है, आपको स्टमक का इशू नहीं होगा। अदरवाइज़ आप सेफेक्साइम ग्रुप ले सकते हैं, आप एज़िथ्रोमाइसिन लें, ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है। उसके बाद आपने करना क्या है, आपने नॉर्मल सलाइन डालना है अपने नोज़ में, तकरीबन 10-10 कतरे डालने हैं अगर आप मैच्योर हैं, और आपने नेबुलाइज़ करना है। इंशाल्लाह आपको ज़रूर अफ़ाका होगा। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे।